हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो पर क्लिक करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज जॉन डन के पोयम के सिलसिले में मैं इस वीडियो पर आपसे बातें करूंगा। मैं शर्त लगा सकता हूं कि इस जादुई पोयम को सुनकर आप भी जॉन डन के क्रिएशन के दीवाने हो जाएंगे, जैसे कि मैं हूं। इससे पहले कि मैं शुरू करूं, आपको यह बता दूं कि इस पोयम में कही गई सारी बातें जॉन डन की दिल की बातें हैं। दोस्तों, दिल की बातें दिल को तभी समझ आती है जब उसे दिल से सुनी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस कविता को अच्छे से समझने के लिए एक अहम बात आपको याद रखनी है कि शायर यानी जॉन डन अपनी महबूबा एनमोर से जुदा होने के मंजर को बयां कर रहा है, और उसके नजर में महबूबा से जुदा होना मौत की प्रैक्टिस के बराबर है। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो, मेरी प्यारी महबूबा मैं नहीं जा रहा हूं। फॉर वेरीनेस ऑफ दी, कि मैं तुमसे उब गया हूं, थक गया हूं। यानी जॉन डन अपनी महबूबा को कह रहा है कि मैं जा तो रहा हूं, पर इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि मेरा जी भर गया है तुमसे। नोर इन द होप द वर्ल्ड कैन शो अ फिटर लव फॉर मी, ना ही इस उम्मीद में कि यह दुनिया मुझे तुमसे बेहतर मोहब्बत दे सकती है। But since that I must die at last this best, हालांकि चूंकि मुझे आखिरकार मरना ही है, तो बेहतर होगा to use myself in jest, thus by feigned death to die, तो बेहतर होगा कि खुद को झूठ मूठ मरने में इस्तेमाल करूं। मेरी प्यारी महबूबा, मैं नहीं जा रहा हूं कि मैं तुमसे उब गया हूं, थक गया हूं, ना ही इस उम्मीद में कि यह दुनिया मुझे तुमसे बेहतर मोहब्बत दे सकती है, हालांकि चूंकि मुझे आखिरकार मरना ही है, तो बेहतर होगा कि मैं खुद को झूठ मूठ मरने में इस्तेमाल करूं। यानी शायर जॉन डन यह समझाने की कोशिश कर रहा है, आपको नहीं उनकी महबूबा को, कि खुद को तुमसे जुदा करके जैसे कि लोग मरने के बाद एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, ठीक उसी तरह मैं मरने का ढोंग रचाकर तुम्हारी जुदाई को महसूस करना चाहता हूं और अपनी मौत को जीते जी महसूस करना चाहता हूं। Yesternight the sun went hence, कल रात सूरज यहां से चला गया था। And it is here today, और फिर से आज वापस लौट आया है। He hath no desire nor sense, ना इसके वापस आने की कोई तमन्ना थी, ना कोई मतलब। Nor half so sought away, और ना ही उसे आधे सफर से लौटना पड़ा। जॉन डन अपनी महबूबा को सूरज की मिसाल देकर यह तसल्ली दे रहा है कि जिस तरह सूरज दिन भर चक्कर काटकर वापस आ जाता है, ठीक उसी तरह वो भी वापस आ जाएगा। क्या तुमने नहीं देखा था कि कल रात सूरज चला गया था और फिर से आज वापस आ गया है, ना ही उसके वापस आने की कोई चाहत थी, ना ही कोई मतलब। Then fear not me, इसलिए मुझको लेकर मत डरो। But believe that I shall make speedier journey since I take more wings and spurs than he, बल्कि यकीन करो कि मैं बहुत तेज सफर करूंगा क्योंकि मेरे पास उससे ज्यादा पर और जज्बात हैं। यानी कि सूरज के पास ना तो लौटने की वजह थी, ना ही चाहत, पर मेरे पास लौटने की चाहत भी है और वजह भी है। मेरे वापस लौटने की वजह तुम हो। Oh, how feeble is man's power, अरे इंसान की ताकत कितनी कमजोर है। That if good fortune fall, अगर खुशकिस्मती की घड़ी उसकी जिंदगी में आ जाए। Cannot add another hour, तो उसमें एक घंटा भी जोड़ नहीं सकता। होता है ना दोस्तों, जब हम बहुत खुश होते हैं, हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, तो हम सब तमन्ना करते हैं कि काश ये वक्त यही ठहर जाए, यही थम जाए, पर अफसोस ऐसा होता नहीं है। जॉन डन इसी बात पर अफसोस जाहिर कर रहा है कि इंसान की ताकत कितनी कमजोर है कि अगर खुशकिस्मती की घड़ी उसकी जिंदगी में आ जाए तो कुछ लम्हा उसमें जोड़ नहीं सकता। Nor a lost hour recall, ना ही गुजरे लम्हों को वापस ला सकता है। But come bad chance, लेकिन जब बदकिस्मती आती है। And we join to it our strength, और हमसे मुराद इंसान इसको अपनी मायूसी की ताकत देकर इसके साथ मिल जाता है। And we teach it art and length, और हम बदकिस्मती को डटे रहने का महारत सिखाते हैं।
इंसान की एक और अजीब सी आदत होती है कि जिंदगी में जब बुरा वक्त आता है तो उसे मायूसी की ताकत देकर यानी बुरा वक्त के बारे में बुरा सोच सोच कर उसे और भी बुरा बना देता है। फाइनली हम बदकिस्मती को डटे रहने का महारत सिखा देते हैं। इट सेल्फ आवर अस टू एडवांस और इस तरह ये हम पर मुसलसल हावी रहता है। When thou sighest not wind, जब तुम सिसकती हो तो तुम सिसकती हो और मुंह से हवा भी नहीं निकलती। But sighest my shawl away, पर तुम्हारी सिसकियां मेरी रूह निकाल देती है। When thou weepest unkindly kind, जब तुम रोती हो ना मेहरबान अंदाज से, my life's blood doth decay, मेरी जिंदगी का खून बर्बाद होने लगता है, मेरी जिंदगी का खून ठंडा पड़ने लगता है। इट कैन नॉट बी, ऐसा नहीं हो सकता, दैट thou lovest me as thou sayest, कि तुम मुझसे प्यार करती हो जैसा कि तुम कहती हो। इफ इन thy my life thou wist, thou art the best of me, अगर तुम्हारी इस मोहब्बत में मेरी जिंदगी बर्बाद हो और जैसा कि मेरे जिस्म का बेहतरीन हिस्सा हो तुम, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि तुम मुझसे प्यार करती हो जैसा कि तुम कहती हो। लेट नॉट thy divining heart, अपने इस दिल को इजाजत ना दो। फॉर थिंक मी एनी इल, कि वो मेरे आने वाले कल के बारे में कुछ बुरा सोचे। डेस्टिनी में एक thy part, कहीं ऐसा ना हो कि किस्मत भी तुम्हारे साथ हो जाए। एंड मे thy fears fulfill, और इसी तरह कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा शक यानी तुम्हारा मुझको लेकर बुरा ख्याल सच ना साबित हो जाए। बट थिंक दैट वी आर टर्न्ड असाइड टू स्लीप, बल्कि ये सोचो कि हमने सोने के लिए बस करवटें बदली हुई हैं। अपने इस दिल को इजाजत ना दो कि वो मेरे आने वाले कल के बारे में कुछ बुरा सोचे। कहीं ऐसा ना हो कि किस्मत भी तुम्हारे साथ हो जाए, और इसी तरह कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा शक यानी तुम्हारा मुझको लेकर बुरा ख्याल सच ना साबित हो जाए। बल्कि ये सोचो कि हमने सोने के लिए बस करवटें बदली हुई हैं। वे जो एक दूसरे को जिंदा रखते हैं कभी जुदा नहीं होते, कभी भी जुदा नहीं होते, कभी जुदा नहीं होते।